देखिए दोस्तों, यह आदमी एक बहुत ही खराब कार को देखता है और उसके दिमाग में आता है क्यों न इस कार को एकदम नया जैसा बना दिया जाए। जिसके बाद यह आदमी उस कार को खोलने लगता है और फिर यह आदमी कार से बहुत सारे यूजफुल पार्ट बाहर निकालने लगता है। फिर यह आदमी कार के इंजन को बाहर निकाल के उसकी रिपेयरिंग करने लगते हैं। मशीन की रिपेयरिंग करने के बाद अनेक पार्ट को अच्छे से धोकर उसको पॉलिश पेंटिंग करके एकदम नया बना लिया जाता है। उसके बाद कार के पार्ट को कार में फिटिंग किया जाने लगता है। जब तक कार में फिटिंग चल रही है तब तक आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कार के पार्ट जोड़ने के बाद कार एकदम नई दिखने लगती है और उसे रोड पर भी चलाया जा सकता है।